हेलो दोस्तों, नमस्कार। इस समय देखिए कुछ हम कहना चाहते हैं विष्णुराज भैया के विषय में, मालती भाभी की। तो विष्णु भैया, हम यही कहना चाहते हैं आपको कि अपने मुंह से अपना बेइज्जती नहीं करना चाहिए। तो देखिए, क्यों रुला रहे हैं मालती चौहान भाभी को, मालती भाभी को। तो आप ही का बेइज्जती ढेर हो रहा है, आप ही को सब कमेंट कर रहे हैं उल्टा सीधा। तो ऐसा मत करिए विष्णुराज भैया कि आपका बेइज्जती खुद दूसरा कोई करे। तो यही हम कहते हैं कि जाइए और लेकर आइए मालती भाभी को। देखिए दोस्त, हाथ जब पकड़ना तभी तो आप लोग को चला था, आज उसी पत्नी को आप भूल जा रहे हैं। तो हम यही चिंता गोरखपुर चैनल से यही हमारा उम्मीद है कि आप जाइए और लेकर आइए घर, खुशी से रहना चाहिए।